दोस्तों, जानते हो अभी मेरे घर एक प्लम्बर आया हुआ था जो कि गांव में रहता है। वो साला बता रहा था कि उसके पास 5 बीघे खेत हैं और मेरे पास सिर्फ 4 ही बीघा खेत है, जो कि मैं एक जमींदार परिवार का हूँ और वो साला मेरे से ज़्यादा पैसे कमाता है। उसके 3 बच्चे हैं, तीनों 30-30 हज़ार रुपये महीने कमाते हैं। 1 लाख रुपये महीने उसके घर में आता है। वो खुद 15 से 20 हज़ार रुपये महीने कमाता है। गाय का दूध बेचता है, भैंस रखा हुआ है। साला सब मिला के देखा जाए तो 3 लड़के पैदा करके खुद लेके 1 लाख से ऊपर कमाई है। मैं अपने घर में सिर्फ मेरे बाप ना कमाते हैं ना कोई कमाता है, मैं ही सिर्फ कमाता हूँ। मैं साला सिर्फ 30 हज़ार रुपये कमाता हूँ। भिखमंगा हूँ मैं। चिंता हो गया मुझे ये सुन के, अब मैं क्या करूँ।